नमस्कार। लक्ष्मी हिंदी जंक्शन में आपका स्वागत है। आज ही आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज हम सीखेंगे फार्म एनिमल्स नेम। तो आइए शुरू करते हैं। गाय, काऊ, भेड़, शीप, भैंस, बफेलो, बकरी, गोट, बैल, ऑक्स, घोड़ा, हॉर्स, गधा, डोंकी, कुत्ता, डॉग, बिल्ली, कैट, ऊंट, कैमल, सुअर, पिग, मुर्गी, hen, मुर्गा, rooster, खरगोश, rabbit, बत्तख, duck, शुतुरमुर्ग, ostrich, मधुमक्खी, हनी बी, मछली, फिश, गाय, काऊ, भेड़, शीप, भैंस, बफेलो, बकरी, गोट, बैल, ऑक्स, घोड़ा, हॉर्स, गधा, डोंकी, कुत्ता, डॉग, बिल्ली, कैट, ऊंट, कैमल, सुअर, पिग,
मुर्गी, hen, मुर्गा, rooster, खरगोश, rabbit, बत्तख, duck, शुतुरमुर्ग, ostrich, मधुमक्खी, हनी बी, मछली, फिश। आज तक के लिए इतना ही। इसी प्रकार से देखते रहिए और सीखते रहिए। धन्यवाद।